Welcome all. In this video, we are going to discuss exercise 3.3 of understanding quadrilaterals. Here we go. Before starting the exercise, let me discuss some important properties of parallelogram. For this, let me take a parallelogram. Let me name it ABCD. Here we go. First property. अपोजिट साइड्स आर पैरेलल. पैरेलोग्राम की अपोजिट साइड्स पैरेलल होती हैं, तो सबसे पहले हम आइडेंटिफाई करते हैं कि यहाँ पर अपोजिट साइड्स के पेयर कौन कौन से हैं. आवर फर्स्ट पेयर इज ए बी एंड डी सी. आवर सेकेंड पेयर ए डी एंड बी सी. तो एज पर द प्रॉपर्टीज बोथ ऑफ दीज पेयर्स शुड बी पैरेलल टू ईच अदर. तो ए बी इज पैरेलल टू डी सी एंड ए डी इज पैरेलल टू BC. Second property, opposite angles are equal. So parallelogram के opposite angles equal होते हैं. So let me identify the opposite angles. So angle A के opposite है angle C और angle D के opposite है angle B. So as per the property, opposite angles should be equal. So we have angle A equal to angle C and angle B equals to angle D. Next property, diagonals bisect each other. हमें पता है डायगोनल्स जॉइंस द नॉन कॉन्सिक्यूटिव वर्टिसेस. सो हियर वी हैव टू डायगोनल्स ए सी एंड बी डी विच आर इंटरसेक्टिंग एट अ पॉइंट ओ. एंड एज पर द प्रॉपर्टी द डायगोनल्स बाइसेक्ट ईच अदर. सो ओ ए इक्वल टू ओ सी एंड ओ बी इक्वल्स टू ओ डी. नेक्स्ट, एडजेसेंट एंगल्स आर सप्लीमेंट्री. एडजेसेंट एंगल्स मीन्स जो अगल बगल के एंगल होते हैं. सो एज पर द प्रॉपर्टीज दे आर सप्लीमेंट्री. Means their sum should be equals to 180 degree. So here we have angle A plus B equals to 180 degree, angle B plus C equals to 180 degree, angle C plus D equals to 180 degree, and angle A plus angle D equals to 180 degree. So these are the main properties of parallelogram. Given a parallelogram ABCD, complete each statement along with the definition or property used. तो इस पैरेलोग्राम को देखते हुए हमें गिवन स्टेटमेंट्स को कंप्लीट करना है एंड यूजिंग द प्रॉपर्टीज ऑफ पैरेलोग्राम. पहली स्टेटमेंट, ए डी इक्वल्स टू डैश. नाउ ए डी यहाँ पर पैरेलोग्राम की एक साइड है और हमें पता है पैरेलोग्राम की अपोजिट साइड्स इक्वल होती हैं. तो ए डी के अपोजिट है बी सी. सो दे बोथ विल बी इक्वल टू ईच अदर. सेकेंड पार्ट, एंगल डी सी बी इक्वल्स टू डैश. एंगल डी सी बी मीन्स एंगल सी. हम जानते हैं पैरेलोग्राम के अपोजिट एंगल्स इक्वल होते हैं. सो एंगल डी सी बी के अपोजिट है एंगल डी ए बी. सो दे बोथ विल बी इक्वल. थर्ड, ओ सी. ओ सी यहाँ पर डायगोनल ए सी का एक पार्ट है और हमें पता है कि डायगोनल्स बाइसेक्ट ईच अदर. सो हेयर ओ सी विल बी इक्वल्स टू ओ ए. लास्ट पार्ट ऑफ द क्वेश्चन, एंगल डी ए बी प्लस एंगल सी डी ए. In the figure we are watching, both of these are adjacent to each other. So we know the sum of adjacent angles is 180 degree, means they are supplementary. So their sum will be equals to 180 degree. Question number 2. Consider the following parallelogram, find the values of unknown x, y and z. Yahan pe hame ek parallelogram diya gaya hai. And we have to find its unknown angles x, y and z. We know in a parallelogram इसके opposite angles equal होते हैं. Adjacent angles का sum 180 degree होता है. Opposite sides parallel होती हैं. And when we know that when we have a pair of parallel lines, तो उसमें हमें three type of angles मिलते हैं. Alternate angles, corresponding angles and co-interior opposite angles. तो इन सारे points को ध्यान में रखते हुए let me solve this question. तो इन दिस पैरेलोग्राम एबीसीडी, सबसे पहले आप फोकस करिए एंगल डी और एंगल बी पर. ये दोनों ही अपोजिट एंगल्स हैं और हमें पता है पैरेलोग्राम के अपोजिट एंगल्स इक्वल होते हैं. तो एंगल डी आपका एंगल बी के इक्वल होगा. तो वाई की वैल्यू हो जाएगी 100 डिग्री. अब आप देखिए एंगल सी और एंगल बी, ये दोनों ही एडजेसेंट एंगल्स हैं. एंड वी नो एडजेसेंट एंगल्स पैरेलोग्राम में सप्लीमेंट्री होते हैं, यानी कि उनका सम 180 होता है. तो एंगल बी प्लस एंगल सी हमारा 180 डिग्री होगा. ऑन पुटिंग द वैल्यूज
we will get x equals to 80 degree. Now, angle C or angle A, again they are opposite angles. So, as per the property of parallelogram, they will be equal to each other. So, Z will be equals to X, that is 80 degree. So, we got angle X equal to 80 degree, angle Y equal to 100 degree and angle Z equals to 80 degree. Again, a parallelogram is given. Now, let me see. First of all, focus on these two angles. 50 degree and X, they are making a pair of adjacent angles. And we know adjacent angles ka sum 180 degree hota hai. So, 50 degree plus X aapka 180 degree ho jayega. So, we got X equals to 130 degree. Ab hum opposite angles ko identify karte hain. To angle X ke opposite hai angle Y. So, angle Y will be equals to 130 degree. Now, we know opposite sides of a parallelogram are parallel. To hum ये पेयर लेते हैं अपोजिट साइड्स का पैरेलल के लिए. अब आप फोकस करिए एंगल वाई और एंगल जेड पर. यू कैन सी द फॉर्मेशन ऑफ अल्फाबेट जेड हियर. एंड वी नो जब जेड की फॉर्मेशन होती है वी गेट अ पेयर ऑफ अल्टरनेट एंगल्स. सो एंगल वाई एंड एंगल जेड आपके अल्टरनेट हैं. सो जेड विल बी इक्वल टू वाई एंड दैट विल बी इक्वल टू 130 degree. So here we get angle X, angle Y and angle Z, तीनों का measure 130 degree होगा. इस parallelogram में सबसे पहले आप focus करिए इन दो angles पर. यहाँ पे देखिए दो लाइनें आपस में cross कर रही हैं. And when we can see that कि when two lines cross each other, we get a pair of vertically opposite angle. तो एंगल x आपका 90 डिग्री के इक्वल होगा क्योंकि ये एक वर्टिकली अपोजिट एंगल का पेयर बना रहा है. अब हम फोकस करते हैं अपने ट्रायंगल पर जिसके तीन एंगल हैं x, y एंड 3 डिग्री. हमें पता है ट्रायंगल के तीनों एंगल का सम 180 डिग्री होता है. तो y plus x plus 3 डिग्री इक्वल टू 180 डिग्री. x की वैल्यू हम निकाल चुके हैं, उसको इसमें पुट करते हैं. आफ्टर सिंप्लीफाइंग द इक्वेशन हमारे y की वैल्यू आ गई 87 डिग्री. नाउ जैसा कि हम जानते हैं पैरेललोग्राम की अपोजिट साइड्स पैरेलल होती हैं. तो फोकस करिए, यू कैन सी अ फॉर्मेशन ऑफ जेड हियर. एंड वी नो जब जेड की फॉर्मेशन होती है वी गेट अ पेयर ऑफ अल्टरनेट एंगल. तो हम यहां पे देख रहे हैं कि जेड और वाई एक पेयर ऑफ अल्टरनेट एंगल बना रहे हैं. सो इट विल बी seen that Z will be equal to Y, which is 87 degree. So here we got angle X 90 degree hoga, Y or Z ki value 87 degree hogi. Next part of the question. Parallelogram hai hamara. To sabse pehle 80 degree hume diya gaya hai, to hum iske liye opposite angle ko dhoondte hain, which is Y here. So y will be equal to 80 degree. Now हम देखते हैं y के साथ adjacent angle कौन सा angle बना रहा है. That is x here. So y और x का sum 180 degree होगा. Y we know 80 degree. So x on simplification we will get 100 degree. Now focus करिए इस alphabet की formation पर. आप देख रहे हैं यहाँ पर एक reverse form में f बन रहा है. और we know कि जब पेयर ऑफ पैरेलल साइड्स हमारे पास होती हैं और F की फॉर्मेशन बनती है वी गेट अ पेयर ऑफ करस्पॉन्डिंग एंगल. तो यहाँ पर Z और 80 डिग्री ये एक करस्पॉन्डिंग एंगल का पेयर बना रहे हैं. एंड वी नो करस्पॉन्डिंग एंगल्स आर इक्वल. सो Z की वैल्यू क्या होगी 80 डिग्री. तो हेयर वी गेट X इक्वल टू 100 डिग्री एंड बोथ Y एंड Z इक्वल्स टू 80 डिग्री. लास्ट पार्ट ऑफ द क्वेश्चन अगेन अ पैरेललोग्राम. तो सबसे पहले हम देखते हैं कि जो हमें गिवन एंगल है 112 डिग्री उसके अपोजिट में कौन सा एंगल है. तो वी कैन सी वाई हियर
सो एज पर द प्रॉपर्टी अपोजिट एंगल्स आर इक्वल, सो वाई की वैल्यू हो जाएगी 112 डिग्री। नाउ अपने ट्राइंगल में फोकस करिए, ट्राइंगल के तीन एंगल हैं एक्स वाई एंड 40 डिग्री। एज पर द एंगल सम प्रॉपर्टी इनका सम 180 डिग्री होना चाहिए। वाई की वैल्यू हमने पुट करी और सिंप्लीफिकेशन करने पे हमें एक्स की वैल्यू मिली 28 डिग्री। नाउ फोकस अगेन, वी आर गेटिंग द फॉर्मेशन ऑफ जेड हियर। हमें पता है पैरेललोग्राम की अपोजिट साइड्स पैरेलल होती हैं, एक जेड की फॉर्मेशन हो रही है। तो हेयर वी आर गेटिंग एक्स एंड जेड अ पेयर ऑफ टू एंगल्स विच आर मेकिंग ऑल्टरनेट पेयर ऑफ एंगल्स। सो एज पर द प्रॉपर्टी दे शुड बी इक्वल, तो z की वैल्यू x के बराबर होगी यानी 28 डिग्री होगी। तो हेयर वी गेट x एंड z बोथ आर इक्वल टू 28 डिग्री और y की वैल्यू है 112 डिग्री। क्वेश्चन नंबर 3, कैन ए क्वाड्रिलेटरल ए बी सी डी बी अ पैरेललोग्राम इफ। क्या कोई क्वाड्रिलेटरल ए बी सी डी पैरेललोग्राम हो सकता है अंडर द फॉलोइंग कंडीशंस। तो सबसे पहले हमने एक पैरेललोग्राम ले लिया ए बी सी डी जिसके डायगोनल्स इंटरसेक्ट कर रहे हैं एट अ पॉइंट ओ। लेट मी सी द फर्स्ट केस, एंगल डी प्लस एंगल बी इक्वल्स टू 180 डिग्री। हम देख रहे हैं डी और बी अपोजिट एंगल्स हैं, इनका सम क्या 180 डिग्री हो सकता है। वी नो दिस कि पैरेललोग्राम के अपोजिट एंगल्स इक्वल होते हैं, बट क्या उनका सम 180 डिग्री हो सकता है। सो इन सम केसेस इट इज पॉसिबल, इन सम केसेस इट इज नॉट पॉसिबल। सो वी कैन राइट कैन बी बट नीड नॉट टू बी। और कहाँ हो सकता है, इन द केस ऑफ रेक्टेंगल एंड स्क्वायर, क्योंकि रेक्टेंगल और स्क्वायर के सारे एंगल 90 डिग्री के होते हैं। सो डी और बी अगर 90-90 के हैं तो दोनों का सम कितना होगा 180 डिग्री। सेकेंड पार्ट, ए बी इक्वल टू डी सी इक्वल टू 8। तो यहाँ पर ए बी और डी सी पेयर ऑफ अपोजिट साइड्स हैं, दोनों इक्वल हैं, हो सकता है। सेकेंड, ए डी इक्वल टू 4, बी सी इक्वल टू 4.4। ए डी और बी सी भी अपोजिट साइड्स हैं, बट वी आर वॉचिंग कि इनकी वैल्यू बराबर नहीं है। तो हम जानते हैं पैरेललोग्राम की अपोजिट साइड्स इक्वल होनी चाहिए, जो यहाँ पर नहीं है, दैट्स वाई दिस कैन नॉट बी अ पैरेललोग्राम। थर्ड केस, एंगल ए इक्वल टू 70, एंगल सी इक्वल टू 65 डिग्री। यहाँ पर एंगल ए और एंगल सी आपके अपोजिट एंगल्स हैं, पैरेललोग्राम में अपोजिट एंगल्स इक्वल होते हैं, बट हेयर इस क्वाड्रिलेटरल के अपोजिट एंगल्स इक्वल नहीं है, सो इट कैन नॉट बी अ पैरेललोग्राम। नेक्स्ट क्वेश्चन, ड्रॉ अ रफ फिगर ऑफ अ क्वाड्रिलेटरल दैट इज नॉट अ पैरेललोग्राम बट हैज एग्जैक्टली टू अपोजिट एंगल्स ऑफ इक्वल मेजर। एक ऐसे क्वाड्रिलेटरल का रफ फिगर बनाइए जो पैरेललोग्राम तो नहीं है, लेकिन उसमें वन पेयर ऑफ अपोजिट एंगल्स क्या है, इक्वल है। तो इसका आंसर है काइट। ये देखिए काइट की शेप, इसमें ए डी ए बी के इक्वल है और बी सी आपका सी डी के इक्वल है। यहाँ पर एंगल बी और एंगल डी की वैल्यू इक्वल है, यानी इनका मेजर बराबर है, बट एंगल ए और एंगल सी आपस में इक्वल नहीं होते हैं। तो आंसर फॉर दिस क्वेश्चन इज काइट। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 5 पे, द मेजर ऑफ टू एडजेसेंट एंगल्स ऑफ अ पैरेललोग्राम आर इन द रेशियो 3:2, फाइंड द मेजर ऑफ ईच ऑफ द एंगल्स ऑफ द पैरेललोग्राम। हमें एक पैरेललोग्राम के दो एडजेसेंट एंगल्स की रेशियो दी गई है 3:2, हमें इसके सारे एंगल्स निकालने हैं। क्योंकि एंगल्स यहाँ पे रेशियो में दिए गए हैं, तो हम इनको लिख सकते हैं 3x एंड 2x। तो हम एक फिगर लेते हैं पैरेललोग्राम का ए बी सी डी, इसमें हम कोई से भी दो एडजेसेंट एंगल्स ले लेते हैं और उनको मार्क कर देते हैं 3x एंड 2x। नाउ वी नो कि एडजेसेंट एंगल्स सप्लीमेंट्री होते हैं, सो एंगल ए और एंगल डी का सम 180 होगा। इट मींस 3x प्लस 2x हमारा 180 डिग्री के बराबर होगा, 5x इक्वल्स टू 180 डिग्री आएगा और सॉल्व करने पे x की वैल्यू आएगी 36 डिग्री। तो हमारा एंगल ए कितना है 3x, तो x की जगह 36 डिग्री रखेंगे तो एंगल ए विल बी 108 डिग्री और हमारा एंगल डी आ जाएगा 2x मींस 2 इंटू 36 डिग्री दैट इज 72 डिग्री। तो हमने दोनों एडजेसेंट एंगल्स निकाल लिए हैं। नाउ वी नो पैरेललोग्राम के अपोजिट एंगल्स इक्वल होते हैं, तो एंगल ए और एंगल सी आपस में अपोजिट हैं, दोनों की वैल्यू 108 डिग्री होगी। सिमिलरली एंगल बी और एंगल डी आपस में अपोजिट हैं, तो
तो दोनों की वैल्यू 72 डिग्री होगी। 2 एडजेसेंट एंगल्स ऑफ अ पैरेललोग्राम हैव इक्वल मेजर। अब हमें दिया गया है कि दोनों एडजेसेंट एंगल्स का मेजर इक्वल है, यानी कि बराबर है। तो फाइंड द मेजर ऑफ ईच ऑफ द एंगल्स ऑफ द पैरेललोग्राम। तो हमें इसके सारे एंगल्स का मेजर निकालना है। तो सबसे पहले एक पैरेललोग्राम ले लेते हैं और हम इन एडजेसेंट एंगल्स को मान लेते हैं x। तो यहाँ पे कोई भी दो एडजेसेंट एंगल ले लीजिए और दोनों एंगल का मेजर हो गया x। लेट वी डिस्कस। अब क्योंकि एडजेसेंट एंगल्स हैं तो इनका सम भी कितना होना चाहिए, 180 डिग्री होना चाहिए। सो एंगल a प्लस डी इक्वल टू 180 डिग्री। सो वी विल गेट x प्लस x इक्वल टू 180 डिग्री। अपॉन सॉल्विंग x की वैल्यू आ जाएगी 90 डिग्री। सो अवर एंगल ए एंड एंगल डी इक्वल्स टू 90 डिग्री। अब हमें पता है अपोजिट एंगल्स पैरेललोग्राम के इक्वल होते हैं, तो एंगल ए इक्वल टू एंगल सी 90 डिग्री हो जाएगा। सिमिलरली एंगल डी इक्वल्स टू एंगल बी 90 डिग्री हो जाएगा। वी आर वॉचिंग ऑल द फोर एंगल्स आर ऑफ 90 डिग्री। सो दिस फिगर कैन बी अ रेक्टेंगल और बी अ स्क्वायर।